पहले तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर नीचे है वो इसी रील पर दिखा रहा था दिस रील हैज़ नो साउंड, और मैं आपको इसी रील पर साउंड यहाँ से मैं आपको दिखाता हूँ। पहले तो ये देखिए दोस्तों, इसी रील पर है वो, यहाँ से साउंड आपको यहाँ से नज़र आ रहा होगा, सुन रहा होगा आपको। तो यहाँ पर आप लोग देख ही पा रहे होंगे इस प्रॉब्लम को कैसे आपको सही करना है। जैसे कि दिस रील नो साउंड अगर आपको ये फेसबुक के अंदर दिखा रहा है तो इसको आप लोग कैसे सही कर सकते हैं। हमारे भी अकाउंट में एक बार आया था, फिर हमने यहाँ से ऐसा क्या किया यहाँ से जो कि ये सही हो गया। वीडियो को यार आप लोग है वो पूरा देख लीजिएगा कैसे आप लोग है वो इसको सही कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब मैं चलो आपको बताता हूँ। देखिए ये आपको है वो यहाँ से अगर अब देखोगे तो यहाँ से इसके अंदर है वो साउंड यहाँ से आप लोग है वो सुन पा रहे होंगे, और यहाँ पर अलग अलग सभी रील के अंदर वो साउंड यहाँ पर इजी तरीके से आ रही है। तो दोस्तों यहाँ पर इसको कैसे सही करना है, तो इसको सही करने के लिए सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर जो कि फेसबुक है वो यहाँ से इस एप्लीकेशन को इस प्रकार से दबाए रखना है। आप इस प्रकार से दबाए रखोगे तो यहाँ पर एक अब वो एक ये देखिए डॉट आएगा आपके सामने, या तो इस पर क्लिक करना है, या फिर आपको कई फ़ोन में ऐसा सिस्टम नहीं होता है तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सेटिंग वाला ऑप्शन आपको खोल लेना है। देखिए सेटिंग वाला ऑप्शन खोलोगे और आपको नीचे की तरफ जाना है, और यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए यहाँ पर आपको नीचे नीचे ऐप्स वाला ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फेसबुक एप्लीकेशन खोजना है। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, ध्यान से देख लीजिएगा पूरा इस वीडियो को। और यहाँ से आप लोग है वो सिंपल यहाँ पर फेसबुक खोलना है, और आपको इसको है वो क्लियर चेस का ऑप्शन मिलेगा। मैं आपको ये स्टोरेज वाला ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। नीचे नीचे एक क्लियर डाटा है, एक क्लियर चेस पे आपको क्लिक करके यहाँ से एक बार इसको क्लियर चेस कर लेना है। उसके बाद अपनी जो ये फेसबुक एप्लीकेशन है इसको यहाँ पर है आपको सिंपल मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर ये देखिए हमारा अपडेट है, यानी ओपन दिखा रहा है हमारा अपडेट है, आपको भी यहाँ पर अपडेट कर लेना है। तो इस प्रकार से आप लोग है वो यहाँ से इसको सही कर सकते हो। अब यहाँ से मैं जैसे इस फेसबुक एप्लीकेशन को यहाँ पर ओपन करूँगा ना, तो यहाँ पर देखिए हमारा है वो इजी तरीके से मैं कोई रील भी यहाँ से प्ले करूँगा तो यहाँ से उसका साउंड हमें सुनाई देगा। देखिए तीन चीजें देखिए यहाँ पर साउंड है वो इजी तरीके से सभी का सुनाई दे रहा है। तो आप भी इस प्रकार से कर सकते हैं। मैंने तो इतना ही यहाँ से किया था, उसके बाद हमारा साउंड वगैरह अच्छे से सुनने लग गया था यहाँ से सभी रील्स का जो भी यहाँ से फेसबुक के अंदर आ रही थी। तो इस प्रकार आपको भी यहाँ से कर सकते हो। और वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।